बच्चों की खांसी जितना भी मेडिसिन दे दो ठीक नहीं हो रही है तो एक बार ये शीतोपलादी चूर्ण देके जरूर देखें। एक छोटे चम्मच शीतोपलादी चूर्ण में 1 चम्मच हनी मिक्स करके इसको अच्छे से मिला दे। जब अच्छे से एक घोल बन जाएगा तो बच्चों को खिला दे। 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को दे देंगे तो 2 डोज में आपको फर्क नजर आ जाएगा। ये चूर्ण हमारे लिए तो एक मिरेकल बन के आया है। मेरी डॉटर की 1 महीने लंबी खांसी ठीक हो गई। ऐसे ही अगर नाक बंद होके बच्चा सो नहीं पा रहा रात भर तो 2-3 बूंद अमृत धारा के हैंकी में डाल के बच्चे को सुंघा ले या तो उसके पिलो के साथ रख दे तो बच्चा आराम से 5 मिनट में उसको अच्छी नींद आ जाएगी। डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए।